अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। क्या आपका बच्चा हफ्तों से खांस रहा है? ये आम नहीं है, ये काली खांसी हो सकती है जो बच्चों की जान भी ले सकती है। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जानिए कैसे इससे बचाव मुमकिन है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि वूपिंग कफ होती क्या है, वूपिंग कफ के क्या सिम्टम्स हैं और वूपिंग कफ कैसे हो सकती है। सबसे पहले जो वूपिंग कफ क्या है, काली खांसी। इसको वूपिंग कफ को अंग्रेज़ी में वूपिंग कफ और उर्दू में काली खांसी कहा जाता है। ये इंतहाई मोहदी बीमारी है, बैक्टीरिया रोटेला प्रोटेसिस से फैलती है। ये सांस की नाली पर हमला करती है जो तवील शदीद खांसी का बायस बन सकती है। ख़ास तौर पर जो बच्चे नौज़ायदा बच्चे हैं उनको के लिए तो ये जानलेवा भी साबित हो सकती है। इसकी अलामात आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहली जो इसकी अलामत है, नज़ला, हल्का बुखार, मामूली खांसी, बिल्कुल आम सर्दी जैसी ये लगती है। ऐसे लगता है कि बच्चे को आम सर्दी हुई है, लेकिन ये आम सर्दी जैसी नहीं है। दूसरे हफ्ते शदीद खांसी के दौरे रात को बदतर हो जाते हैं। खांसते हुए वूप की आवाज़, सांस लेते वक्त उल्टियाँ होना या मुंह से बलगम निकलना। इसीलिए आपको मैं हमेशा अपनी वीडियोस में बताती हूँ कि हल्का सा भी बुखार है बच्चे को तो लाजमी डॉक्टर के पास लेकर जाएं। तीसरे हफ्ते खांसी हफ्तों या महीनों तक रह सकती है। ख़तरे की घंटी कहाँ पर बजती है? ख़तरे की घंटी यहाँ पे बच्चा नीला पड़ रहा है या सांस लेने में दुश्वारी है तो फ़ौरन अस्पताल लेकर जाएं। लेकिन मैं आपको हमेशा यही कहती हूँ कि पहले ही अगर बच्चे को बुखार है, गला ख़राब है या वो जो है उसको ठंड लग रही है तो एक दफ़ा डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि छोटे बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, बहुत एहसास होते हैं, जिस वजह से उनका ख्याल रखना ज़्यादा मुश्किल होता है और उनकी बीमारी को कंट्रोल करना भी सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। चलिए अगली आपको इसकी वजूहात और फैलाव के बारे में बताते हैं। ये ज़्यादातर जो स्प्रेड होता है यानी कि हवा के ज़रिए ये फैलता है। मुतासिर शख्स अगर कोई खांस रहा है या छींक रहा है बच्चे के पास, या कोई भी दरमियानी एज का बच्चा या टीनेजर भी कोई खांस रहा है या छींक रहा है तो उससे बच्चों में बड़ों में मुंतकिल हो सकता है। ये इसकी घर में लोग अक्सर रेमेडीज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा एज़िथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है वो देते हैं, लेकिन जो है इलाज जल्दी मुमकिन इससे हो जाता है। शदीद केसेस में अस्पताल में दाखिल होना बहुत ज़रूरी होता है इस सिचुएशन में। और घर में जो है नमक के पानी के गरारे बड़े बच्चों को करवाए जाते हैं। अदरक और शहद का इस्तेमाल करवाया जाता है अगर 1 साल से बड़ी उम्र का बच्चा है। लेकिन अगर बच्चा छोटा है तो उस पर उनको आप ना तो शहद दे सकते हैं ना अदरक दे सकते हैं। फिर भाप स्टीम खांसी को कम करने के लिए पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाया जाता है ताकि बलगम पतला हो। लेकिन ये सिचुएशंस 1 साल के बड़े बच्चे से या 1 साल के बच्चे के साथ की जा सकती हैं। अगर आपका बच्चा 1 साल से कम का है तो उसको फ़ौरन डॉक्टर के पास लेके जाना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर ना तो 1 साल से कम उम्र का बच्चा गरारे कर सकता है और ना ही भाप वगैरह ले सकता है। और गरारे लेने के लिए भी बच्चे की उम्र कम से कम 4 से 5 साल होनी चाहिए। नेक्स्ट जो आपके साथ शेयर कर रही हैं इनकी वैक्सीन्स हमारी जो है अस्पतालों में अवेलेबल है। इसकी वैक्सीन जो है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वैक्सीन के नाम भी शेयर करूँगी और ये कब से लेकर कब तक आप दे सकते हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। 2, 4 और 6 माह के बच्चों को DTaP नाम की वैक्सीन दी जाती है। 5 साल, 1.5 साल, 5 साल से लेकर 1.5 साल, 10 साल को प्रोटेस्ट और हर बालिग बच्चे को TDAP बालिगों को लगाई जाती है। हामला ख़वातीन को भी आखिरी महीनों में ये वैक्सीन लगाई जाती है ताकि बच्चा पैदाइश के वक्त महफूज रहे और उसको इस तरह की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े और वो प्रोटेक्ट रहे। TDAP के नाम से वैक्सीन है। आम पैगाम जो आपको दिया जा रहा है कि सरकारी अस्पतालों में ये वैक्सीन बिल्कुल मुफ्त दी जाती है और बच्चों को लाजमी, औरतों को लाजमी लगवाएं। अगर आपको ये मालूमात मुफीद लगी है तो मेरे चैनल को अपने प्यार भरे हाथों से और अपना प्यार दें कि खांसी के खतरात से आगाह करें।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आपको हमारी मुफीद वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। अल्लाह हाफ़िज़। और अपने प्यारों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इस तरह के ख़तरात से निपटने की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर दीजिएगा।